क्या आपको खांसी है तो ये एक एक्सरसाइज कीजिए जिससे आपका खांसी या फिर कफ जो छाती में चिपक गया है वो निकल रहा नहीं है, तो ये एक्सरसाइज से निकल सकता है। पहला एक चीज़ कीजिए, डीप ब्रीदिंग लीजिए नाक से, और जो लोअर लिप है उसका अंदर डालना होता है ऐसे करके, ये अंदर, और 5 बार मुंह से सांस निकालना पड़ता है। ठीक है, मैं दिखाता हूँ। ऐसे थोड़ा हार्ड है लेकिन करके देखिए, आपको रिलीफ मिलेगा। जो अंदर से आवाज़ आ रहा है वो कफ मेरे अंदर में भी है, वो हिल रहा है। तो ये आप करने के बाद आपका कफ जो रहता है ना अंदर का, वो हिलना चालू हो जाता है और कफ निकलना चालू हो जाता है। तो उसका बहुत अच्छा बेनिफिट है। मुझे 5-6 साल से ये कर रहा हूँ और मुझे कभी तकलीफ नहीं हुई। इसका सेकेंड और एक मेथड है, वो है 5 बार नाक से सांस लेने का अंदर और 1 बार छोड़ने का, ऐसे सेम लिप्स को अंदर लेने का। दिखाता हूँ मैं ऐसे। सेकेंड मेथड। अभी थर्ड मेथड थोड़ा और अच्छा है। उसमें क्या है, 5 बार अंदर लेने का और 5 बार छोड़ने का। दिखा दो ऐसे। ऐसे करके करना रहता है। उससे क्या है, आपका जो अंदर का एरिया है वो हीटअप होता है। मेरा कोरोना के टाइम में भी मुझे सिम्टम्स हम दिखाई दे रहे थे कोरोना के, तो मैंने ये किया तो अंदर में जो गर्माहट महसूस हुआ, उससे कोरोना भी मेरा कोई प्रॉब्लम नहीं किया। तो ये जो सीक्रेट है मैंने एक गुरु से सीखा और कसम से बहुत अच्छा है। आप ट्राई करके देखो, आपके फैमिली मेम्बर्स को भी ट्राई करने के लिए बोलो, तो रिज़ल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। और प्रैक्टिस कीजिए। हाँ, सुनने में थोड़ा अलग लगता है लेकिन कीजिए, आपको रिज़ल्ट मिलेगा 100%। थैंक यू।